स्लीप ओवर टाइम है। रूबी तैयार है, कंबल, स्नैक्स और शांति का मूड। पर तभी घर भर पिको के खर्राटे जैसे ढोल बज रहे हों। रूबी ने लगाए ईयर प्लग्स, तकिए रखे, कुछ काम नहीं आया। तभी रूबी भी जोर से खर्राटा मारती है। अब ये बन गया है खर्राटों का मुकाबला। जीता कोई नहीं, उल्लू बोरिया बिस्तर समेटकर उड़ गया। प्लीज लाइक, शेयर एंड सब्सक्राइब।